हेलो गाइस, वेलकम टू माय ब्लॉग। आज हम लोग जंगल आए हैं घूमने। कुछ दोस्तों के जानवर। पहला तो ये है हमारा प्यारा सा डॉगी। आप लोग को तो दिखाते हैं हाथी। हम ये रहा हाथी का पैर। एक अपना साला आया है नेपालगंज से। थोड़ा रोमांटिक तो है। ये बैठा है।